हाय फ्रेंड्स, चाइनीज फूड लैब में आपका स्वागत है। अभी सब लोगों को इम्यूनिटी बढ़ाने की बहुत ज़रूरत है। तो यहाँ हम एक ऐसी रेसिपी लेकर आए हैं जो हमारी दादी नानी सर्दियों में बनाकर खिलाती हैं और खास करके न्यू मदर के लिए ये बहुत ही अच्छा है। आज हम बनाने जा रहे हैं सौंठ और गुड़ के छोटे छोटे लड्डू जो कि आपकी इम्यूनिटी को बूस्ट करेंगे। तो चलिए बढ़ते हैं हमारी रेसिपी की ओर। इंग्रेडिएंट्स नोट डाउन कर लीजिए। यहाँ पर हमें ज़रूरत पड़ेगी सौंठ, गुड़, हल्दी और घी की। 4 इंग्रेडिएंट्स से बनाएंगे हमारे लड्डू। मिक्सिंग बाउल में 3 टीस्पून ड्राई जिंजर पाउडर यानी कि सौंठ का पाउडर लेंगे, आधी टीस्पून हल्दी। दोनों ही चीज़ों को मिक्स कर लेंगे। हर एक की बॉडी अलग अलग रिएक्ट करती है तो आप अपने हिसाब से प्रपोर्शन कम या ज्यादा कर सकते हैं। फिर पिंच ऑफ ब्लैक पेपर पाउडर, काली मिर्च का पाउडर। फिर इसमें डालेंगे 5 टीस्पून जितना गुड़। यहाँ मैंने देसी गुड़ लिया है और गुड़ ऐसा लेना है जो बहुत ही सॉफ्ट हो, हाथों से दबाने पर मिक्स हो जाए, वरना हमारे लड्डू अच्छे नहीं बनेंगे। अच्छी तरह से मिक्स कर लीजिए। सौंठ का जो पाउडर होता है वो बहुत ही बेनिफिशियरी होता है हमारे गले के लिए, हमारी इम्यूनिटी के लिए। और सिमिलरली गुड़ और हल्दी दोनों ही चीज सर्दी और जुकाम को चुटकियों में भगाता है। सुबह सबसे पहले भूखे पेट ये लड्डू खाएं और रात को सोने से पहले ये लड्डू खाने के बाद कुछ मत खाइए, नॉट इवन वाटर। और अभी के लिए इसमें डालेंगे 2 टीस्पून घी। यहाँ घी मेल्ट किया हुआ लेना है, ध्यान रहे घी गर्म नहीं होना चाहिए। अच्छे से मिक्स कर लीजिए। फिर और 1 टीस्पून घी मिक्स करते जाइए और चेक कीजिए कि लड्डू बन रहा है या नहीं। कई लोग कम घी पसंद करते हैं तो आप 2 या 3 टीस्पून भी रख सकते हैं। मैंने यहाँ 1 और टीस्पून घी डाला है, यानी टोटल 4 टीस्पून घी। ये देखिए मेरा लड्डू बन रहा है। बस अब इसमें से आधी टीस्पून जितना मिक्सचर लेकर छोटे छोटे बॉल बना लेंगे। ये देखिए हमारा हेल्दी और टेस्टी इम्यूनिटी बूस्टर लड्डू तैयार है। तो है ना बहुत ही आसान। तो देर किस बात की, जाइए बनाइए, खाइए, सबको खिलाइए और अपनी इम्यूनिटी को बूस्ट करिए। एंड स्टे ट्यून्ड फॉर मोर वीडियोस।